हेलो दोस्तों, आज हमारे पास है एसर का ब्रांडेड सिस्टम जो बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है भाई साहब। इसका अंदर हमको लगानी है SSD 240 GB की। तो सबसे पहले इसकी जो हार्ड डिस्क है इसका कनेक्शन हम निकाल लेते हैं बाहर, क्योंकि इसके अंदर डेटा बहुत ज़्यादा है। तो अब इसका जो कनेक्शन है हम करते हैं SSD के अंदर 60 SSD लगा देते हैं। हमने फिट कर दिए। अब फटाफट से कनेक्शन भी हो गया, विंडो डालते हैं, फटाफट से विंडो इंस्टॉल कर देते हैं। इसमें विंडो 10 प्रो हमने फाइनली लगा दिया। अब इसको कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद फाइनली अपनी विंडो हो गई रेडी। और इसका कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हो, i3 4th जनरेशन का प्रोसेसर, 4 GB की रैम और विंडो 10 प्रो। अगर वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब। ऐसी मजेदार वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के